भाई साकुला करवा लेना यार, बराबर हो जाओ भाई, बराबर प्लीज। माशाल्लाह ये बकरा है, इसका वजन 300 किलो हुआ है माशाल्लाह। ये 300 केजी है, 300 किलो इसका वजन हुआ है माशाल्लाह। और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा बकरा है दुनिया का, और इसका नाम मस्ताना है जनाब। ये भी बता दे 7 माह में तैयार की है इसकी तैयारी 7 माह में हुई है, ये भी कह दे। उस्मान भाई थोड़ा साइड पीछे आ जाओ। माशाल्लाह मस्ताना भाई, उस्मान भाई थोड़ा भाईजान